हेलो एंड वेलकम टू सदफ स्मार्ट रेसिपी। आज मैं बनाने वाली हूँ ब्रेड पकोड़ा, जिसके लिए मैंने लिया है ब्रेड। ये सैंडविच ब्रेड है और बॉईल किए हुए आलू। स्टेप बाय स्टेप मैं इसके इंग्रेडिएंट बताऊंगी। तो सबसे पहले हमने एक फ्राई पैन लिया है, उसे हम गर्म कर लेंगे और उसमें 1 चम्मच तेल डाल देंगे। फ्राई पैन में हमने 1 चम्मच तेल गर्म कर लिया है, उसमें हम थोड़ा सा राई जीरा डाल देंगे और 1 चुटकी हींग। अब हम इसमें बॉईल किए हुए आलू कट करके डाल देंगे। इसमें मैंने साथ ही में थोड़ा सा हरा धनिया भी कट करके डाल दिया है। इसे हम 2 मिनट ऐसी फुल फ्लेम पर इस तरह पका लेंगे। देखिए, मैंने 2 हरी मिर्च करके इस तरह कट करके डाल दिया है। अब हम इसमें सूखे मसाले डाल देंगे, जिसमें मैंने लाल मिर्ची, धनिया और जीरा पाउडर लिया है। साथ ही में हम इसमें आमचूर और थोड़ा सा कसूरी मेथी डाल देंगे। लास्ट में हमने इसमें नमक डाल दिया और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे मैंने ऐसे मिक्स कर करके ऐसे मैश कर लिया है और इसे हम 2 मिनट और पका लेंगे। अंदर की फिलिंग अच्छे से पक चुकी है। अब हम इसकी गैस बंद कर देंगे और अब हम बेसन घोल लेंगे। एक कटोरी के करीब तकरीबन हमने बेसन ले लिया है। हम इसमें हरा धनिया और थोड़े से सूखे मसाले डाल देंगे। हम इसमें हाफ टी स्पून अजवाइन, हाफ टी स्पून जीरा, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून से भी कम लाल मिर्ची पाउडर और नमक। इसे अच्छे से हम घोल बना लेंगे इसका। देखिए, हमने इसका अच्छा सा घोल बना लिया है। ये ज़्यादा ना पतला ना ज़्यादा गाढ़ा है। आप इसमें चाहे तो इनो थोड़ा सा खाने का सोडा भी डाल सकते हैं, 2 पिंच। एक तरफ हम तेल गर्म करने रख देंगे और साथ ही में हम ब्रेड में फिलिंग भर लेंगे। ब्रेड को इस तरह कट करने के बाद इसमें हम फिलिंग भर लेंगे। तेल अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें पकोड़े फ्राई कर लेंगे। देखिए, मैंने इस तरह से पैक कर लिया है फिलिंग भर के। अब मैं इसे डिप कर लूँगी। देखिए, ब्रेड पकोड़े फ्राई हो रहे हैं। देखिए, ब्रेड पकोड़ा एकदम फ्राई हो चुका है मस्त। देखिए, इस तरह कट करने के बाद मैं इसे चटनी के साथ सर्व करूँगी। ब्रेड पकोड़ा चटनी के साथ बिल्कुल रेडी है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होंगी तो प्लीज़ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए सदफ स्मार्ट रेसिपी। ये चटनी आपके साथ जल्द ही मैं शेयर करूँगी।